अस्सलाम वालेकुम गाइज़, कैसे हैं आप सब। तो गाइज़ आज की वीडियो का जो टॉपिक है वो है कि आप डिज़ाइनर कीबोर्ड की जब आप टाइपिंग करते हो तो ये इस्तेमाल हो जाता है, ठीक है। और ऊपर ये जो एडिट बार है वो आप कैसे ख़त्म करोगे। वैसे मैंने इसकी वीडियो पूरी कंप्लीट बनाई हुई है, इमोजी कैसे ऐड करते हैं सारी सेटिंग बताई हुई है, ठीक है। तो ये दोनों सेटिंग करने के लिए आपने चले जाना है कीबोर्ड के ऊपर, यहाँ पे कीबोर्ड जो एप्लीकेशन है ना इसमें चले जाना है, ठीक है। कीबोर्ड एप्लीकेशन में जाओगे तो सबसे पहले आपने क्लिक करना है की वाले ऑप्शन पे, ठीक हो गया। की वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो जी, यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, ठीक है। इस वाले पे जाओगे तो यहाँ से कैपिटल लेटर पे क्लिक कर देना है, तो ये कैपिटल हो जाएगा। उसके बाद आपने इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, तो यहाँ से भी आपने कैपिटल लेटर करना है, ठीक है। यहाँ से आप करते नहीं हो तो इसलिए वो स्मॉल हो जाता है। तो यहाँ से जो ना कैपिटल लेटर कर लेना है, यहाँ से भी कैपिटल लेटर कर लेना है, यहाँ पे ऑलरेडी हुआ है मेरा, ठीक है। और यहाँ से भी कैपिटल लेटर कर लेना है, ठीक है। तो अभी बारी आती है कि एडिट बार है वो कैसे रिमूव करें, ठीक है। उसके लिए आपने जाना है डिज़ाइन में, स्क्रॉल डाउन करना है यहाँ से, तो यहाँ पे लिखा हुआ है एडिट बार, ये इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपने क्लिक कर लेना है यहाँ पे पहले ऑप्शन पे। उसके बाद यहाँ पे नेवर सेलेक्ट कर लेना है, नेवर सेलेक्ट कर लेने के बाद ओके पे क्लिक कर लेना, ठीक है। तो गाइस हो गया जी सेटिंग कंप्लीट। तो गाइस वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और अगर सारा कुछ इमोजी वगैरह ऐड करने हैं तो फुल वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वो जाकर देख लो। और अगर चैनल पर नहीं हुआ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।